फूक नहीं मारनी, जोर से चिल्लाना है। चिल्लाओ, कैंडल के ऊपर जोर से चिल्लाओ। अरे जल्दी कम जितना हो सके चलो चिल्लाओ जल्दी। यहाँ करीब आ गया, तू भी नहीं बोला। अरे तुम चलो जल्दी बोला इतना। अरे इसमें घबराने का क्या, फिर दूसरे कल्स का भी नंबर आ रहा है। चलो ठीक है तुम आ जाओ, चलो जल्दी आओ। भूख नहीं मारनी, चल भूख नहीं मारनी, भूख नहीं मारनी। चलो आगे, इसको फिर भी नहीं बुझी। ओके, अभी और एक कोई इसमें। अब देखो यहाँ पे धीरे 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 इसके इम्पैक्ट पे स्टार्ट करूंगा, ध्यान से देखना। यहाँ पे कुछ दिख रहा है आपको? इसमें से कोई एयर नहीं निकल रही है। कौन नहीं जलेगा? देखो ये क्या इम्पैक्ट आ रही है, दिख रहा है ये इसकी, इसको कहते हैं फ्रीक्वेंसी। क्या कहते हैं बोलो? ये फ्रीक्वेंसी इम्पैक्ट है ना। फुटे बेटा, दिख रहा है आपको? पहले आपको अलग अलग, जैसे ही इसको स्टार्ट करूंगा मैं, इसमें से कोई एयर नहीं निकलते। ऐसा नहीं सर सब फैन लगा के आए होगे इसमें से आवाज, ऐसा नहीं है बेटा। इसके अंदर से फ्रीक्वेंसी निकल रही है, और फ्रीक्वेंसी से भी साउंड जो है, साउंड फ्रीक्वेंसी से भी फायर यानी कि जो है बुझ जाती है बेटा। अब देखो इसको वापस अलग देखो, यहाँ पे आपको दिख रही है कैसे इम्पैक्ट आ रही है इसमें साउंड से। धीरे धीरे देखते जाओ, साउंड से इम्पैक्ट है। फिर इसको मैं बुझाऊंगा धीरे से करीब लेकर जाकर। जैसे इसकी साउंड फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, बुझ गए? देखा आपको बीजा क्लियरली, वीडियो में आपको डालूंगा, देख लेना एग्जैक्टली बेटा। ये साउंड से क्या आप कितना भी चिल्लाए मुझे लेकिन जैसे ही इसके साथ स्टार्टअप किया हमने फ्रीक्वेंसी, तो पूरी ये इसकी